एक बार की बात है। एक छोटे से गांव में रात का समय आया और सब लोग अपने घरों में सो गए। गांव में एक पुराना हवेली था जिसकी बदनामी गांव वालों के बीच में थी। गांव के बच्चे रोज वहां कहानियां सुनते थे कि उस हवेली में रात को कुछ अजीब चीजें होती हैं। एक रात कुछ बच्चे निर्वस्त होकर निर्णय लिया कि वे वहां जाएंगे और सच्चाई जानेंगे। वे अंधेरे में हवेली की ओर बढ़े, जबकि चिड़ियों का चिरपिंग बंद हो गया। हवेली के दरवाजे पर वे एक अद्भुत आवाज सुने और वह दरवाजे को खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह जबरदस्ती बंद हो जाता है। जब वे वापस जा रहे होते हैं तो एक भूतिया आदमी की छाया उनके पास आ जाती है। वे भागते हैं, लेकिन वह आदमी उनके पीछे है।